एशिया के नंबर 1 यूट्यूबर होने के साथ फ्री फायर के खतरनाक रोस्टर भी हैं। तुम लोगों को मैं इनका एक रोस्टिंग का वीडियो क्लिप दिखाऊंगा, देखकर लिटरली भाई तुम लोग हंसते हंसते पागल हो जाओगे। और अभी भी बहुत सारे ऑडियंस को मेरे ऊपर भरोसा नहीं हो रहा होगा, रुको मैं तुम लोगों को भरोसा भी करवा देता हूँ। लेकिन उससे पहले इस शॉर्ट्स को लाइक करके 2 से 3 बार देख लेना और प्यारा सा कमेंट कर देना, क्योंकि जिसके कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक्स होंगे उसको मैं एक प्यारा सा गिफ्ट दूंगा। आप किसकी टीम में हो? मैं ये स्पीडो भाई की टीम। हमारी आपकी टीम? अरे आपकी टीम तो बहुत ज्यादा कमजोर है। पानी में रहने का, जब तक जोन नहीं आता तब तक बाहर नहीं निकलने का वहाँ से। समझ गया मैं। वो मेरा स्ट्रेटेजी है, वैसा मत करना।